और आज आप लोगों के साथ चाय मसाला शेयर कर रहा हूँ, जो कि मैं सर्दियों में ज़्यादा यूज़ करता हूँ। गर्मियों में नॉर्मली इलायची और अदरक यूज़ करता हूँ चाय के साथ, लेकिन ये चाय मसाला अदरक के साथ मैं सर्दियों में बहुत यूज़ करता हूँ। और इसमें मैंने क्या लिया है, इलायची 10 ग्राम, एनीस 2 फूल, 10 ग्राम सौंफ, एक स्टिक सिनामन, और मैंने यहाँ पर लौंग और काली मिर्च ली है, और दोनों 5-5 ग्राम, तो टोटल 10 ग्राम मैंने काली मिर्च और लौंग लिया है। और मैंने थोड़ा इसमें पीपली डाली है, 2 ग्राम पीपली, 2 से 3 ग्राम पीपली। अगर आप 10 से 12 स्टिक पीपली लेंगे वो भी बहुत है। और इसको बस मिक्सी करना है हमारे को, और इसका एक पाउडर बना लेना। और ये बहुत दरदरा चाय मसाला तैयार है। आप इसको चाय बनाते हुए अदरक के साथ, एक चुटकी, 2 से 3 कप चाय के लिए ये मसाला बहुत है। पर ये आपकी इम्यूनिटी बूस्टर, आपका सर्दी खांसी नज़ला जुकाम बहुत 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 फ़ायदेमंद है। और अगर आपके घर में किसी को नज़ला जुकाम वैसे हो जाता है, आप सिर्फ इसी मसाले को अदरक के साथ उबाल के और उसका काढ़ा बना सकते हैं, और वो काढ़ा पी सकते हैं। उम्मीद है आप इस्तेमाल करेंगे, आपको बहुत फ़ायदा लगेगा। Thank you so much for watching, and share, put in comments. How did you like it?